Hi guys, my name is Huma Sarwar. Welcome back to my channel. Today we're going to talk about the contractions and reductions. First, I will tell you that what is the contraction. Contraction is basically the short version of words, and it is a combination of two or three words. For example, going to, these are the combination, it is two words. Okay, going, one word, to is the second word. So the combination of two words is called contraction. For example, wanna, gonna, gota, gimme, lemme. And then most of the native speaker, they use this contraction and reduction in their conversation. But here, remember one thing, that you cannot use it in your formal writing, because the native speaker, they use it in their informal conversation. They don't use it in their formal writing. So let's start our lesson. Our first contraction is gonna. Going to, we usually say I am going to do something. Okay, I'm going to do something. So instead of saying going to, we should use the word gonna. You know that, okay, gonna, wanna, ye words kaise hote hain, kyunki jo native speaker hai ye bahut fluently aur bahut fastly ye words ko jo hai na pronounce karte hain. To jab ye fastly words ko pronounce karte hain, तो इनका जो दो वर्ड्स होते हैं, टू और थ्री वर्ड्स होते हैं, वो कन्वर्ट हो जाते हैं किसी एक वर्ड में. तो इंस्टेड ऑफ सेइंग गोना वी कैन से, इंस्टेड ऑफ सेइंग गोइंग टू वी कैन से गोना. इसकी एग्जांपल ऐसे है, डोंट वरी आई एम गोना हेल्प यू. ओके, डोंट वरी आई एम गोइंग टू हेल्प यू. सो इंस्टेड ऑफ सेइंग गोइंग टू वी कैन यूज आई एम गोना हेल्प यू. आवर सेकेंड एग्जाम्पल इज वॉन्ट टू. I want to do something. I want to go to market. I want to go to Lahore or something else. So instead of saying want to, we can use wanna. Want to, wanna, wanna. Okay, I wanna tea. I wanna go to Lahore. I wanna go to market. I wanna go for shopping. Our third example is give me. Give me, give me something. So instead of saying give me something, we should say give me something. Please give me a cup of coffee. Please give me a cup of coffee. So instead of using give me, we can use give me. Please give me a cup of coffee. Our fourth example is got to. Iska short version kya hai? Iska short version hai gota. You know ki kafi zyada English mein टू जो है उसका प्रोनाउंसिएशन टू नहीं होता, उसका ठा हो जाता है. ठीक है, तो गोटा, इसकी एग्जांपल है आई गोटा गो, आई गोटा गो. एंड हैव यू गोट अ मिनट, हैव यू गोट अ मिनट. इंस्टेड ऑफ सेइंग वी कैन से हैव यू गोट अ मिनट. आवर फिफ्थ एग्जांपल इज कम ऑन. सो इसका शॉर्ट वर्जन क्या है, कम ऑन, सी अपोस्ट्रोफी एम ओ एन, कम ऑन. सो इंस्टेड ऑफ सेइंग कम ऑन, टू वर्ड, इट कन्वर्ट इन टू वन वर्ड, कम ऑन, डू इट टूगेदर. मूविंग टू सम अदर कॉन्ट्रैक्शंस, अवर सिक्स कॉन्ट्रैक्शन इज लेमी, लेट मी. द वर्ड इज लेट मी, एल ई टी, लेट एम ई, लेट मी. तो इसका कॉन्ट्रैक्शन क्या है, लेमी. Let me do something. Let me come with you. Let me come with you. Our next one is don't know. I don't know anything. So instead of saying I don't know, हम लोग क्या कह सकते हैं, do know. I don't know anything. Some more. इसका contraction क्या हो जाएगा, some more. S apostrophe and M O R, some more. तो टू वर्ड्स हैं. अब आप ये देखेंगे यहाँ पे सारों में टू वर्ड्स यूज हो रही हैं. इन टू वर्ड्स का जो कम्बिनेशन है वो मिलके क्या हो गया, वो हमारा एक वर्ड बन गया. क्योंकि नेटिव स्पीकर दे यूजुअली स्पीक सो फास्ट एंड इनफ्लुएंटली. तो जब ये फ्लुएंटली इतना बोलते हैं और फास्ट बोलते हैं, तो क्या करते हैं कि काफी वर्ड्स ऐसे टू थ्री वर्ड्स हैं, उनको मिला देते हैं, उनको मर्ज कर देते हैं एक दूसरे में. तो सम मोर का क्या हो जाएगा, सम मोर. कैन यू गिव मी सम मोर टाइम, कैन यू गिव मी सम मोर टाइम. अब इसमें दो कॉन्ट्रैक्शन यूज हुए हैं, एक गिव मी एंड एक समोर. पहले मैंने आपको बताया कि गिव मी किसका कॉन्ट्रैक्शन है, गिव मी का. सो इंस्टेड ऑफ सेइंग कैन यू गिव मी सम मोर टाइम,
तो हमने क्या किया, कैन यू गिव मी समर टाइम, समर टाइम, गिव मी समर टाइम. नेक्स्ट वन इज गॉट यू, आई गॉट यू. ओके, आई गॉट यू के बजाय क्या हो जाएगा, गोचा, गोचा, जी ओ टी सी एच ए, गोचा. क्योंकि जो नेटिव स्पीकर हैं ये यू को अक्सर या पढ़ते हैं. आई मेट हियर, ओके, आई गॉट यू. सो इंस्टेड ऑफ सेइंग आई गॉट यू हम लोग क्या यूज करेंगे, हम लोग करेंगे आई गोचा, आई गोचा. यू कैन नॉट गो एनीवेयर नाउ, यू कैन नॉट गो एनीवेयर नाउ. ये हमारे एक टाइप की एग्जाम्पल है. अब एक और टाइप्स है हमारी, कुछ अदर एग्जाम्पल्स हैं जो हम लोग हैव के साथ यूज करते हैं. ठीक है, इन सब में हैव आया, शी माइट, ओके. नेक्स्ट वन इज शुड हैव. ऑल दीज वर्ड्स, ओके, देखिए जितने भी वर्ड्स हैं ये सारे हमारे हैव के साथ यूज हो रहे हैं. तो जहां पे भी हमारा हैव आएगा किसी वर्ड के साथ, हम लोगों ने हैव को खत्म करके आ लगा देना है, ए. ओके, तो इंस्टेड ऑफ दिस शुड हैव हम लोग कैसे प्रोनाउंस करेंगे, शुडा, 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 कूड़ा, बुरा, मस्टा. ओके, शुडा, आई शुड हैव रीड दैट लेटर, वर्ड क्या है हमारा, शुड हैव. सो शुड हैव की जगह हम लोग क्या यूज करेंगे, आई शुड रीड, आई शुड रीड दैट लेटर, आई शुड रीड दैट लेटर. नेक्स्ट वन इज कुड हैव. कुड हैव का क्या हो जाएगा, खुड़ा, हैव को खत्म करके हमारा ए आ जाएगा, खुड़ा. आई कुड हैव गोन टू यूनिवर्सिटी, आई कुड हैव गोन टू यूनिवर्सिटी. नेक्स्ट वन इज वुड हैव. वुड हैव में क्या हो जाएगा, वुडा, वुडा. I would attend. I would attend the meeting. I would attend the meeting. So I would have attend the meeting. मुझे meeting attend करनी चाहिए थी. Okay? क्यों नहीं attend की? Because I was ill. I would attend the meeting. Next one is might have. Might have. She might have gone to bank today. She might have gone to bank today. तो दो words हैं. Might have. हमारा क्या बन गया? Reduction करके तो हमारा बन गया माइठा. मीन्स हमारा वन वर्ड बनता जा रहा है. कहीं पे भी हमारा भाई कॉन्ट्रैक्शन यूज हो रही है तो दो तीन वर्ड्स को खत्म करके हमारा एक वर्ड बन रहा है. शी माइट हैव गोन टू यूनिवर्सिटी. नेक्स्ट वन इज मस्ट हैव. मस्ट हैव, मस्ता, मस्ता. ओके, मस्ता, एम यू एस टी ए, मस्ता. शी मस्ट हैव टेकन द बस. शी मस्ट हैव टेकन, इंस्टेड ऑफ सेइंग शी मस्ट हैव टेकन द बस. तो इसमें देखें मस्ट हैव क्लियरली प्रोनाउंस हो रहा है, लेकिन जब आप ये देखेंगे जो कॉन्ट्रैक्शन हम यूज कर रहे हैं तो उसमें क्या है, आई मस्ट हैव टेकन द बस. ओके, दो वर्ड्स को खत्म करके हमारा मस्ट हैव यूज हो रहा है. सो आज के लेसन में हम लोगों ने कॉन्ट्रैक्शन एंड रिडक्शन का पढ़ा था. जो मैंने स्टार्ट में बताया था कि कॉन्ट्रैक्शन एंड रिडक्शन दे आर द स्मॉल वर्जन एंड शॉर्ट वर्जन ऑफ डिफरेंट वर्ड्स. सो इन सब में हम ये देखते हैं कि डिफरेंट वर्ड्स यूज हो रहे हैं तो इनका स्मॉल वर्जन क्या है. वो सारा कुछ मैंने आपको बताया कि स्मॉल वर्जन हम लोग यूज करते हैं क्योंकि नेटिव स्पीकर ये लोग बहुत फर्स्ट एंड फ्लुएंट बोलते हैं. जब ये लोग फ्लुएंट बोलते हैं तो ये ज्यादातर कॉन्ट्रैक्शन यूज करते हैं. बट आई टोल्ड यू के रिमेम्बर वन थिंग, दे डोंट यूज इट इन देयर फॉर्मल राइटिंग. सो हम लोग इन्हें फॉर्मल राइटिंग में यूज नहीं कर सकते, लेकिन जब हम लोग कन्वर्सेशन कर रहे होते हैं तो हम लोग इन्हें इनफॉर्मली यूज कर सकते हैं. सो आज का लेसन खत्म होता है. उम्मीद करती हूँ आपको आज का लेसन पसंद आया. अगर आपको आज का लेसन पसंद आया तो प्लीज़ Like and subscribe my channel. Thank you so much.